इंसानों की बस्ती में बस यही रोना है। अरे दादा, इंसानों की बस्ती में बस यही रोना है। अपने हो जाए तो खांसी है, दूसरों को हो जाए तो कोरोना है। बड़ी मतलबी दुनिया है। अरे बहन परस में कोरोना हुआ है, मैं अभी देख। क्या? तू आ क्यों गया था? तुझे कोरोना हो जाएगा तो क्या होगा? क्यों मारा? मैं तुझे मार के मार दूंगी, लेकिन कोरोना से मरने नहीं दूंगी। कोरोना वायरस से बचने के लिए भी अल्कोहल, अर्थव्यवस्था को बचाने के लिए भी अल्कोहल और तनाव को दूर करने के लिए भी अल्कोहल। हे प्रभु, कहीं हम धरतीवासियों ने अमृत को पहचानने में देर तो नहीं लगा दी। লকডাউন কাটার পর প্রেমিক প্রেমিকাদের অবস্থা। আমার কিচ্ছু মনে পড়ছে না। আমি জানি না আমি এখানে কোনোদিন এসেছিলাম কিনা, তোমার সঙ্গে দেখা হয়েছিল কিনা, তোমাকে ভালোবেসেছিলাম কিনা, কিচ্ছু। नोबिता, शिजुका, नोबिता, अब हमें एक दूसरे से नहीं मिलना चाहिए। तुम नाराज हो? बोलो ना नोबिता, बताओ। पूछो मत। और ये उन लोगों के लिए है जो क्वारंटाइन में बाहर निकल रहे हैं। सालों बाहर मत निकलो, क्योंकि तुम्हारी वजह से मेरे को भी कोरोना हो जाएगा। सोशल डिस्टेंसिंग रखो। बाहर निकलोगे बाहर।